sections of great tutorial. See, in the last session we have seen the advantages of small scale industry, and now in today's session we are going to see the challenges before small scale industries. In India, small scale industries are facing many difficulties and problems, so there is adverse effect on their work. The following are the challenges before small scale industry. See, India mein small scale industries jo hai wo bahut sari difficulties, challenges, problems kya kar rahi hai, face kar rahi hai. So there is adverse effect on their work, jiska unke work pe bahut zyada bad effect hai. The following are the challenges before small scale industry. So these are the challenges of small scale industry. First one is old method of production. Generally small scale industry use outdated technology and old method of production. The use of low grade technical know-how and skill is resulting in low productivity in many industry. See, the small scale industry hai wo hamesha outdated technology use karti hai, outdated technology and old method of production wo use karti hai for production. The use of low grade technical know-how and skill is resulting, जो लो ग्रेड टेक्निकल नॉलेज, जो लो ग्रेड टेक्निकल नॉलेज है एंड स्किल्स है, इट इज़ रिजल्टिंग इन लो प्रोडक्टिविटी इन मैनी इंडस्ट्रीज बिकॉज ऑफ यूज ऑफ लो ग्रेड टेक्निकल नॉलेज एंड स्किल. इट इज़ रिड्यूसिंग, इट इज़ रिजल्टिंग इन लो प्रोडक्टिविटी इन मैनी इंडस्ट्रीज ऑफ SSI. नेक्स्ट इज इन एडवोकेट फाइनेंस, इनसफिशियंट फाइनेंस. Non availability of adequate finance is a serious problem faced by small scale industry. Generally SSI begin with a small capital base. Many of the unit in small scale sector raise fund from capital market. These unit frequently suffer from lack of adequate working capital. See, ye jo small scale industries hai inka sabse major problem kya hai, they do not have sufficient finance. उनको प्रॉपर फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं मिलता है. ये बहुत स्मॉल कैपिटल से ये लोग अपना बिजनेस करते हैं, स्मॉल कैपिटल से अपना बिजनेस स्टार्ट करते हैं. मैनी ऑफ द यूनिट इन SSI रेज फंड फ्रॉम कैपिटल मार्केट. दिस यूनिट फ्रीक्वेंटली सफर फ्रॉम लैक ऑफ सफिशियंट वर्किंग कैपिटल. अभी ये लोग अपना कैपिटल रेज करके मतलब किसी भी तरह से कैपिटल रेज करके, स्मॉल कैपिटल रेज करके बिजनेस स्टार्ट कर देते हैं, बट इनको जो वर्किंग कैपिटल है, इनको हमेशा वर्किंग कैपिटल की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है. वर्किंग इनको सफिशिएंट वर्किंग कैपिटल नहीं मिल पाता है. तो ये जो इनसफिशिएंट, वी कैन से दैट द इनएडुकेट फाइनेंस इज वन ऑफ द सीरियस प्रॉब्लम फेस्ड बाय SSI. नेक्स्ट इज प्रॉब्लम ऑफ रॉ मटीरियल. अनदर मेजर प्रॉब्लम ऑफ स्मॉल स्केल इंडस्ट्री इज इन adequate supply of raw material. Due to that SSI have to compromise on the quantity and quality of raw material or pay more price to good quality of raw material. See, ye jo problem of raw material is also one of the problem of small scale industries. See, due to lack of sufficient fund, they are not able to make instant payment to their supplier. वो लोग अपने सप्लायर को इंस्टेंट पेमेंट नहीं कर पाते हैं. ड्यू टू दैट SSI हैव टू कॉम्प्रोमाइज. उसकी वजह से जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज है उनको क्या करना पड़ता है, उनको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ रहा है ऑन दी क्वांटिटी एंड क्वालिटी ऑफ रॉ मटेरियल और पे मोर प्राइस टू गुड क्वालिटी ऑफ रॉ मटेरियल. जस्ट बिकॉज दे कैनॉट पे ऑन टाइम, दैट इज़ वाई द सप्लायर दे टेक एडवांटेज ऑफ देम. दे सप्लाई देम bad quality of raw material on credit basis. So because of this, they also, this problem of raw material is also one of the major problem faced by SSI. Next is labor problem. Most of small scale industry recruit unskilled and semi-skilled worker on daily wages. This create the problem of low labor productivity, higher absenteeism and poor job commitment. The wages are low due to financial limitation, which turn into labor dissatisfaction and increased labor turnover. Improper shifts and lack of job security make employment in small scale industries unattractive, and talented workforce does not offer such job. See, इनको labor problem भी, इनको labor का भी problem face करना पड़ता है. Most of the small scale industries they recruit, they hire unskilled and semi-skilled worker on daily wages.
तो इससे क्या होता है, जब अनस्किल्ड और जो अनस्किल्ड लेबर है या सेमी स्किल लेबर है उनको ट्रेनिंग में टाइम लगता है, उनको वो चीज़ सीखने में टाइम लगता है, तो उसकी वजह से लो प्रोडक्टिविटी फेस करनी पड़ती है, लो लेबर प्रोडक्टिविटी फेस करनी पड़ती है, हायर एब्सेंटिज्म एंड पुअर जॉब कमिटमेंट, और इनका वेजेस भी इतना कम रहता है, इनका वेजेस कम होता है ड्यू टू फाइनेंशियल लिमिटेशन विच टर्न इनटू लेबर डिससेटिस्फेक्शन एंड इंक्रीज लेबर टर्नओवर। अभी इनको इनका जो वेजेस है वो भी अट्रैक्टिव नहीं होता है, वो भी सफिशिएंट नहीं होता है, तो जो लेबर जो स्किल लेबर है दे आर नॉट अट्रैक्टेड टूवर्ड्स दिस जॉब, दे डू नॉट ऑफर सच जॉब। और जो अनस्किल लेबर को जो ये स्मॉल स्किल इंडस्ट्रीज जो ट्रेनिंग प्रोवाइड करती है, जो वो लोग सीखने में टाइम लगते हैं, मतलब वो लोग सीखने में टाइम लगता है, वेस्टेज होता है, तो इसकी वजह से लो प्रोडक्टिविटी होती है, एंड जब वो लोग सीख जाते हैं तो दे ऑल्सो लीव द जॉब। तो ये लेबर प्रॉब्लम इज ऑल्सो वन ऑफ द मेजर प्रॉब्लम ऑफ SSI। उनको कमिटेड एंड स्किल्ड लेबर नहीं मिलते हैं, एंड अनस्किल लेबर को वो लोग जब ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं, अनस्किल लेबर जब स्किल्ड होते हैं तो वो लोग भी क्या करते हैं, जॉब शिफ्ट करते हैं, तो लेबर टर्नओवर की वजह से भी इनको बहुत सारा प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। नाउ नेक्स्ट इज मार्केटिंग प्रॉब्लम। मार्केटिंग इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एक्टिविटी एज इट जनरेट रेवेन्यू। इफेक्टिव मार्केटिंग ऑफ गुड्स रिक्वायर अ थोरो अंडरस्टैंडिंग ऑफ द कस्टमर नीड एंड रिक्वायरमेंट। इन मोस्ट केसेस मार्केटिंग इज अ weaker area of small industry, these SSI have to depend excessive on middlemen who at time exploit them by paying low prices and delay payment. Further direct marketing may not be feasible for small business firm as they lack the necessary infrastructure. See हमें ये अभी पता है कि marketing जो है वो one of the important activity है, बहुत ज़्यादा important activity है अगर आपको आपका product popular बनाना है। तो ये इफेक्टिव मार्केटिंग ऑफ गुड्स रिक्वायर अ थोरो अंडरस्टैंडिंग ऑफ कस्टमर नीड एंड रिक्वायरमेंट। अभी जो SSI है दे डू नॉट हैव सफिशियंट फंड, उनके पास सफिशियंट फंड नहीं होता है, उनको फाइनेंशियल हमेशा क्राइसिस होता है, दिस इज द रीज़न वो लोग डायरेक्ट मार्केटिंग नहीं कर पाते। सो दे हैव टू डिपेंड ऑन इंटीमिडारीज मिडिलमैन टू फॉर मार्केटिंग ऑफ द प्रोडक्ट सो दैट दे विल प्रमोट देयर प्रोडक्ट, एंड दिस मिडिलमैन दे सेल द प्रोडक्ट बट दे डू नॉट गिव देम सफिशियंट क्रेडिट। अभी जो मिडिलमैन क्या करते हैं, वो लोग इनके प्रोडक्ट को बेचते हैं, उससे ज़्यादा कमाते हैं, बट इनको वो लोग टाइम पे नहीं करते हैं, इनको पेमेंट्स में डिले करते हैं, इनको लो प्राइस देते हैं, और डायरेक्ट मार्केटिंग ये अफोर्डेबल नहीं है। और इनडायरेक्ट मार्केटिंग से इनडायरेक्ट जब प्रोडक्ट की मार्केटिंग होती है तो जो मिडिलमैन जो है वो क्या करते हैं, इनका प्रोडक्ट को वो लोग परचेस कर लेते हैं, उसको आगे जाके अट्रैक्टिव पैकिंग करते हैं, आगे जाके वो लोग बहुत ज़्यादा पैसा कमाते हैं, बट उसका शेयर इनको प्रोवाइड नहीं करते। तो ये मार्केटिंग प्रॉब्लम से भी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज जो है, ये जो मार्केटिंग प्रॉब्लम है दिस इज ऑल्सो अ मेजर प्रॉब्लम ऑफ स्मॉल स्केल इंडस्ट्री। नाउ नेक्स्ट इज प्रॉब्लम ऑफ ट्रांसपोर्ट। इट इज़ नेसेसरी फॉर SSI टू स्पेंड ऑन ट्रांसपोर्टेशन ऑफ रॉ मटेरियल एंड फिनिश गुड्स। Due to lack of transport facility, it difficult to transfer raw material from market to factory and finished product from factories to consumer. See, ये small scale industries का ये एक और problem है, ये इनको ज़्यादा से ज़्यादा transportation पे spend करना पड़ता है। It is necessary for SSI to spend on transportation of raw material and finished goods. अभी proper transportation facility नहीं होने की वजह से इनको raw material time पे नहीं मिल पाता है, raw material market से factory नहीं पहुँच पाता है, and अभी वो जब finished product में वो convert हो जाता है तो वही transportation की problem से उनका finished product जो है वो time पे market में for sale नहीं पहुँच पाता है। तो ये जो transport problem है ये भी SSI के लिए एक बड़ा challenge है। Next is sickness. Prevalence of sickness in small scale industries have become a point of worry to both the policy maker and the entrepreneur. The cause of sickness are both internal and external. Internal problem include lack of skilled and trained labor, lack of managerial and marketing skill. External problem include delay payment, shortage of working capital, inadequate loan and lack of demand for their product. See, prevalence of sickness in small scale industry, जो small scale industries में sickness है, has become a point of worry to both policy maker and entrepreneur, दोनों के लिए बहुत सोचने, मतलब दोनों के लिए point of worry है।
तो कॉज ऑफ सिकनेस आर बोथ, इंटरनल सिकनेस भी है एक्सटर्नल सिकनेस भी है. इंटरनल सिकनेस है, इनका इंटरनल प्रॉब्लम क्या है, इनको अच्छे लेबर नहीं मिलते हैं, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स है, मैनेजरल स्किल्स है, मैनेजरल स्किल्स की प्रॉब्लम है, मार्केटिंग स्किल्स नहीं होती है. एंड एक्सटर्नल प्रॉब्लम क्या है, डिले पेमेंट, शॉर्टेज ऑफ वर्किंग कैपिटल, इनएडिक्वेट लोन, लैक ऑफ डिमांड फॉर देयर प्रोडक्ट. अभी नेक्स्ट क्या है, पावर शॉर्टेज एंड इरेगुलर सप्लाई, हायर कॉस्ट ऑफ पावर एक्विजिशन, लोड शेडिंग, फ्रीक्वेंट पावर कट, इरेगुलर सप्लाई ऑफ पावर, वोल्टेज फ्लक्चुएशन एंड राइजिंग पावर चार्जेस बैडली अफेक्ट ऑन प्रोडक्टिविटी. सी जो हायर कॉस्ट ऑफ पावर एक्विजिशन, लोड शेडिंग, ये सब, फ्रीक्वेंट पावर कट, इरेगुलर सप्लाई ऑफ पावर, वोल्टेज फ्लक्चुएशन, ये सब भी जो SSI है उसकी प्रोडक्टिविटी पे बहुत गंदा इफेक्ट करती है, मतलब बहुत बुरा इफेक्ट करती है. ये सबसे भी उसकी प्रोडक्टिविटी क्या होती है, हैम्पर होती है, इफेक्ट होती है. नेक्स्ट है ग्लोबल कंपटीशन. अपार्ट फ्रॉम द प्रॉब्लम स्टेटेड अबव, स्मॉल बिजनेस ऑल्सो आर ऑल्सो फेसिंग प्रॉब्लम्स ऑन द कंटेक्स्ट ऑफ लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन, LPG पॉलिसीज बींग फॉलोड बाय सेवरल कंट्रीज अक्रॉस द वर्ल्ड. सी ये जो बाकी अभी जो प्रॉब्लम आपने स्टडी की है वो तो है, अपार्ट फ्रॉम दिस प्रॉब्लम एक और प्रॉब्लम है ग्लोबल कॉम्पिटिशन. अभी जो हमारा LPG लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन की वजह से मार्केट जो कॉम्पिटिशन है वो बहुत टिफ हो गया है. अभी जो MNCs है उनके पास बहुत फंड्स होता है, बहुत फाइनेंस होता है, वो लोग मार्केटिंग पे बहुत स्पेंड करते हैं, वो लोग अपडेटेड प्रोडक्ट ऑफर करते हैं, प्राइजेस भी वो लोग रीजनेबल रखते हैं. तो ये जो MNCs है उनको, जो SSI है वो उनको कम्पीट नहीं कर पाती है. तो ये ग्लोबल कॉम्पिटिशन भी एक प्रॉब्लम है, एक चैलेंज है विच इज़ फेस्ड बाय दी SSI स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज. आई होप थिंग्स आर वेरी क्लियर. विद दिस आई वुड लाइक टू एंड दिस सेशन.